अस्सलाम वालेकुम। स्पैगेटी तैयार हो रही है, बहुत डिलीशियस मज़ेदार चिकन एंड वेजिटेबल्स का कॉम्बिनेशन पाक कुज़ीन के किचन में। और इसके फ्लेवर्स तो फिर खा के ही पता चलेंगे कि इसमें कितने मज़ेदार जो हैं वो मज़े का एक जायका है, फ्लेवर है। और मैंने आपको ये जूम करके भी दिखा दिया ज़रा, तो आप भी ऑर्डर कर सकते हैं।